बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि मेरा जो चैनल है वो तमाम उन स्टूडेंट्स के लिए जो कंप्यूटर की बेसिक्स नॉलेज की से यानी कि अनअवेयर्ड हैं, इंशाअल्लाह तमाम कोशिश उनके लिए जारी रखेंगे और उनके लिए कुछ मज़ीद इंटरेस्टिंग लेक्चर्स में लेकर आऊँगा और उनको अच्छे तरीके से समझाऊँगा। तो इंशाल्लाह हमारा जो अभी फ़र्स्ट लेक्चर है उसमें थोड़ी हम एडवांसली बात करते हैं और इंशाल्लाह फ्यूचर में हम टाइम टू टाइम बेसिकली कंप्यूटर की जो सारी भी कॉन्फ़िगरेशंस हैं, कंप्यूटर की सेटिंग है, सबको हम सेटिंग करेंगे। तो आज हम पहले स्टार्ट में काम कर रहे हैं कंट्रोल पैनल के ऊपर कि जैसा कि हमें पता है कि हमारी जो विंडो के अंदर जो होता है कंट्रोल पैनल, तो उसके अंदर से हम तमाम सिस्टम की जो है सेटिंग्स वगैरह करते हैं। लाइक प्रोग्राम्स को अगर हमारे पास जो सॉफ्टवेयर्स वगैरह हैं उनको यानी कि डिलीट करना है, इंस्टॉल अनइंस्टॉल करना है। उसके अलावा हमारे पास मुख्तलिफ ये सारे ऑप्शंस जो भी हैं, हमारे पास ये सारे ऑप्शंस जो भी हैं, ये तमाम इनमें से जो है सिस्टम की हम कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। पर बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपकी गैर मौजूदगी में या आपका कोई छोटा भाई आपके सिस्टम को इस्तेमाल करना चाह रहा है, तो फिर यूँ होता है कि आपके सिस्टम की जो पहले से सेटिंग हुई होती है उसको चेंज कर दिया जाता है, क्योंकि उनको पता है कि कंट्रोल पैनल में हम जाएंगे, वहाँ से हमने पिक्चर सेंड यानी कि चेक ख़त्म करनी है, आप अपनी पिक्चर लगाएंगे या फिर नेम वगैरह चेंज करेंगे। तो आप उसके थ्रू यानी कि ये काम करें कि यानी कि हम आप कमांड लगाएंगे जिसको हम कहते हैं ग्रुप प्राइवेट लोकल ग्रुप प्राइवेसी। लोकल ग्रुप प्राइवेसी के थ्रू हम जो है कंट्रोल पैनल को हाइड कर देंगे, ब्लॉक कर देंगे, ताकि जो भी आपका सिस्टम इस्तेमाल करना चाहे वो आपके सिस्टम के ऊपर एक्सेस नहीं कर सकता, मतलब कि आपके सिस्टम की सेटिंग चेंज नहीं कर सकता। तो हम विंडो आर हमारा शॉर्ट की है, रन बॉक्स हमारे पास आ गए। अब रन बॉक्स के अंदर हमारे पास जो कमांड लिखी हुई है gpedit.msc, दोबारा सुन लीजिए, gpedit.msc, इसको ओके कर दिया। ओके करने के बाद हमारे पास जो है ग्रुप प्राइवेसी पॉलिसी एडिटर जो है एडिटर हमारे पास आ गया। अब इसके थ्रू जो है हम ओवरऑल सारे सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन करेंगे। ऊपर हमारा पास जो पहला पोर्शन है कंप्यूटर कॉन्फ़िगरेशन, दूसरा हमें दिया हुआ है यूज़र कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, तो हम पहली ट्राई कर रहे हैं हम कंट्रोल पैनल को हाइड करने की, अपनी तरफ से जो भी हमारी सेटिंग्स हैं उनको कोई दूसरा चेंज ना करे, तो उसके लिए उसको कंट्रोल पैनल ही एक्सेस ना हो। तो यूज़र कॉन्फ़िगरेशन मोड में आकर एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स इसमें आ जाएं। एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स में जब हमने इंटर हो गया तो हमें ऊपर ऑप्शन आ रहा है कंट्रोल पैन। कंट्रोल पैनल के अंदर जब भी हम इंसर्ट होंगे तो हमारे पास सेकंड लास्ट ऑप्शन आ रहा है प्रोहिबिट एक्सेस टू कंट्रोल पैनल एंड पीसी सेटिंग। मकसद के किसी को भी एक्सेस से रोक दें, मना कर दें, किसके ऊपर कंट्रोल पैनल या पीसी सेटिंग के ऊपर मना कर दें, किसी को भी, कोई भी यूज़र भी आपके अलावा कोई भी यूज़र हो तो उसको मना कर दें। इसके ऊपर डबल क्लिक किया तो हमारे पास न्यू एक्शन बॉक्स आ गया, प्रोहिबिट एक्सेस टू कंट्रोल पैनल एंड पीसी सेटिंग। तो इसमें साइड में हमें देखिए कि यहाँ पर हमारा जो टिक किया हुआ है डिसेबल पर क्लिक किया हुआ है, आप उसको इनेबल कर दें। इनेबल करने के बाद उसको अप्लाई कर दें। अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो अब स्टार्ट मेन्यू में जाएं। स्टार्ट मेन्यू में जैसे भी गए हम, तो वहाँ पर हमारे पास पहले जब मैंने आपको दिखाया कि हमारे पास कंट्रोल पैनल मौजूद था, अब यहाँ पर हमारे पास कंट्रोल पैनल मौजूद नहीं है। सर्च बॉक्स में कंट्रोल पैनल चेक करें, कंट्रोल पैनल यहाँ पर आ गया। क्लिक किया, हमारे पास शो
ये एरर शो कर रहा है, दिस ऑपरेशन हैज़ बीन कैंसिल ड्यू टू रिस्ट्रिक्शंस। आपने रिस्ट्रिक्शंस जो लगाई उसकी वजह से ये ऑप्शन नहीं चल सकता। इन अफेक्ट ऑन दिस प्लीज़ कॉन्टैक्ट योर सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर। जब भी आपका सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर इसको ऑन करेगा तभी ये आपका कंट्रोल पैनल काम करेगा, इसके अलावा कभी भी कंट्रोल पैनल आपको नज़र नहीं आएगा। देख लीजिए एरर। अब इसको कैसे खोलें, वही सेम प्रोसेस है। विंडो आर gpedit.msc उसमें आगे फिर हम एडमिनिस्ट्रेटिव टेम्पलेट्स में आ जाएंगे। वहाँ पर ही वही सेम ऑप्शन प्रोहिबिट एक्सेस टू कंट्रोल पैनल एंड पीसी सेटिंग को क्लिक किया। इनेबल जो था उसको ख़त्म करके डिसेबल कर दिया। अप्लाई कर दे। अप्लाई करने के बाद यू कैन चेक कंट्रोल पैनल। आपके सामने कंट्रोल पैनल खुल गया। जो भी हमारे पास सेटिंग्स इसके अंदर मौजूद थी वो सारी उसके अंदर मौजूद हैं, पर कंट्रोल पैनल हमारे पास जो है हाइड हो चुका था। इसको ख़त्म किया। तो दोस्तों आज हमने सीखा कि हमारे सिस्टम के अंदर कंट्रोल पैनल को कैसे हाइड किया जाए और कैसे उसको यानी कि जो है दूसरों की यानी कि आपके ब्राउज़र वगैरह की सेटिंग आपके ऊपर एक्सेस ना कर सके, उसको चेंज ना कर सके, उसको कैसे ख़त्म करना है, कैसे ब्लॉक कर देना है। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।